अस्सलाम वालेकुम। अगर आपके पास भी होंडा सिविक गाड़ी है, एसी खड़ी गाड़ी पे काम नहीं करता या कंप्रेसर बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, उस दौरान ये वीडियो लाजमी देखें। इस गाड़ी वाले ने 2-3 जगह से एसी चेंज करवा लिया, कंप्रेसर को रिपेयर करवा लिया, कूलिंग कॉइल चेंज करवा ली, कंडेंसर चेंज, पाइप चेंज, लेकिन मसला हल नहीं हुआ। क्यों नहीं हल हुआ? क्योंकि जो चीज़ें लग रही हैं वो बहुत लो क्वालिटी की, थर्ड क्वालिटी की, चाइना की लग रही हैं। मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ। ये देखें, ये न्यू अभी ताज़ी को 4-5 दिन पहले ये कूलिंग कोयल रिप्लेस करवाई है चाइना की, लेकिन कूलिंग अंदर बिल्कुल नहीं है। दूसरे नंबर पे ये पाइप ओरिजिनल कह के डलवाया, लेकिन चाइना का, किसी काम का नहीं। कंडेंसर भी देख लें, ये लगा हुआ है चाइना का, इसका वज़न ही बहुत ज़्यादा है। जो जेन्युइन होगा वो एक नंबर सिल्वर होगा, सिल्वर का जो होता है वो वज़न नहीं होता। ये जो होता है ना चाइना का, ये सिल्वर और लोहा मिक्स है। और चाइना की पहचान, एक तो जाली इसकी डैमेज ऐसी होती है, दूसरे नंबर पे ये नट लगा होता है ऐसे, जेन्युइन नट इसको ब्लैक कलर का आया और प्लास्टिक का। ये कंप्रेसर देख रहे हैं, ये वाला, ये कंप्रेसर ख़राब हो गया है इसका, ये 2-3 चीज़ों की वजह से, कंडेंसर की वजह से। अगर आपके पास भी होंडा सिविक गाड़ी है, आप परेशान हैं एसी की वजह से, एसी को चिल करवाना चाहते हैं, कितनी कूलिंग लेना चाहते हैं, ये देखें। सबसे पहले इसका बैक प्रेशर आप चेक कर लेना कभी, 20 पे बैक प्रेशर है खड़ी गाड़ी पे। और साथ ही ये देखें माशाल्लाह, पाइप आप टोटली चेक करवा दें, नमी के साथ चिल है। और एसी इधर चेक करवाएँ, खड़ी गाड़ी पे एसी हमारा चल भी रहा है और ट्रिप भी हो रहा है। ये देख रहे हैं 20 पे बैक प्रेशर, अभी एसी हमारा चल रहा है। अभी आपके सामने खड़ी गाड़ी पे एसी ऑटो बंद हो जाएगा। ये देखें, ये ट्रिप हो गया। मैं आपको रूम टेम्परेचर भी चेक करवाता हूँ, यहाँ आ जाएं। ये देखें, खड़ी गाड़ी पे 3 डिग्री पे रूम टेम्परेचर है। और मैं अंदर आए हैं, आपको चेक करवाऊँ होंडा सिविक की कूलिंग किसको बोलते हैं। पैसे तो लगते हैं, लेकिन कहते हैं ना, सस्ता रहे बार बार, महंगा रहे एक बार। ये देखें, 4 पॉइंट पे इसका हमने फ़ैन रखा हुआ है और कूलिंग माशाल्लाह गाड़ी तो फुल चिल है। और 4 पॉइंट पे इसका 4 डिग्री पे रूम टेम्परेचर है। अगर आपके पास भी यही होंडा सिविक है, हमारे पास आएँ, हम काम की वारंटी देंगे आपको, वर्कशॉप का रिव्यू करवा देंगे। ये हमारी वर्कशॉप है PA रोड पे। गूगल पे आप लोकेशन सर्च करें, AFAQ आफाक कार AC, मुकम्मल डिटेल आ जाएगी। अपने भाई के पास आएँ और अपनी गाड़ी का मसला हल करवाएँ। ओके, अल्लाह हाफिज़।